फोटो खिंचवाओगे यहाँ? फोटो खिंचवाएंगे बिल्कुल। वो लगा रुके नहीं रुके? साइड में लगा, साइड में लगा। यहाँ रोकने नहीं देंगे, आगे रोकेंगे, यहाँ खत्म हो जाती है ना वहाँ लगाएंगे गाड़ी। दारू पड़ी हमारी को। अब बनेगी इस वाले से, यहीं से बनाऊं, यहीं से चालू कर दें। इस वाले से देखना। चालू कर दो। अरे वो कहाँ है भाई? वो तेरा अटल टनल पे मिलेंगे। तुम यहाँ पे बिल्कुल भी ना रुको। नहीं रुक सकते हैं। पार करके यहाँ रुकना मना है और 40 से ऊपर चलाना उनको मना। फोन कर लो एक बार। कैमरे लगे हुए चारों तरफ। मैं क्या कह रहा हूँ, फोन कर लो उनको और उनको बोला अटल के बाद। अटल टनल पार करके रुक जाना बिल्कुल। 40 से ज्यादा लिमिट नहीं है यहाँ पे। देख लो। पता है वैसे 40 से ज्यादा लिमिट क्यों नहीं है? नहीं है, वो Accident भगाते हैं ना फिर। एक्सीडेंट 60 के भी लिमिट कर दी ना, ये तो लोग 60 को ना 40 को लेके ओवरटेक करेंगे 60 पे। ये सी चला यार। गाना ही चला और दे। टाइम बचा देती है टनल। गाना ही चला दे। हाँ गाना भी चला देंगे। नॉर्थ पोर्टल 8 पर नेट ही नहीं चल रहा था उनका। अटल टनल है ये। जाओ गुफा बता रहे हो, टनल है। सुरंग। सुरंग में जा रहे हैं हम इस टाइम। सुरंग में ये बहुत सारे पहाड़ इसमें सुरंग काट है, काट सुरंग के में। बनाई है, पहाड़ों को काट काट के बनाई है। ये पहाड़ों को काट काट के बनाई है। अगर मंदी आवाज मंदी कर दे। बहुत बड़ी सुरंग है, मोदी ने बनवाई है। मोदी ने यही रास्ता लद्दाख जाने के लिए, कश्मीर जाने के लिए, कश्मीर जाने के लिए, लद्दाख जाने के लिए।